अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे ऐसा ही स्पाइसी इंस्पिरेशनल बोट में खुश आमदी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब टू तो माई चैनल एंड प्रेस दी बेल आइकन और हाँ, अपने प्यारों के साथ शेयर करना मत भूलिए बसमिल्लाम आइए हम मूलियों का हलवा बनाने जा रहे हैं मूलियाँ ली है मैंने चार किलो थी मेरे पास पत्ते निकाल के तो उन्हें कद्दूकश कर लिया है और अच्छे से मैंने वाश कर में डाल दिया था इसका पानी निकल गया है मैं इसे गर्म पानी करके आठ से दस मिनट उबालेंगे फिर इसे छान लेंगे दो से तीन मिनट उबाल उबा, उबा करूंगी ना और फिर इसे दोबारा से छान लूँगी इसमें डाल दें दो से तीन मिनट हमने इसे पानी उबला था हमारा तो तीन बस तीन या चार मिनट इसे बॉईल कर लेंगे ताकि इसकी जो स्मेल है वो निकल जाए थोड़ा सा एक चम्मच के करीब इसमें केवड़ा वाटर डाल देंगे बॉईल करते हैं ताकि इसमें जो मूलियों की बदबू सी महसूस होती है स्मेल होती है जो इसकी वो अच्छे से निकल जाए देखिए बस मिनट वाटर का एक से दो चम्मच मैंने इसमें डाल दिए दो चम्मच अब इसे मैं निकालूंगी में, निकाल में। इसके इसका पानी न जोड़ लेंगे देखिए दो से तीन उबाल आ गए इसे अब मैं इसे स्टेनर में निकाल लूंगी देखिए इसे निकाल लिया हमने थोड़ा ठंडा करके इसको दबाकर इसका पानी निकालेंगे किसी कपड़े में से छान लेंगे हम इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं देखिए मूलियों को बॉइल करने के बाद हमने इसे छान लिया और इसकी अच्छी तरह से मुठ्ठी बना बना कर इसका जो पानी हमने निकाल दिया है। आप किसी मलमल के कपड़े में इसे सकते हैं है। देखिए तीन पाव के करीब मैं घी डालूंगी इसमें देखिए दस बारह इलायची मैंने इसे मोटा मोटा जो है पीस लिया है हाफ टी स्पून आधा चम्मच के करीब इलायची पाउडर मैंने डाल दिया इसमें ये बारह के करीब इलायची थी मेरे पास पाउडर बना लिया मैंने इसका आल को घी को मेल्ट करके हम इसमें मूलियाँ डालकर भून लेंगे ये बुनाई इसकी जो हमने करनी है मीडियम फ्लेम पे करनी है मैं इसमें एक डाल दूंगी हाँ ये मूलियाँ इसमें डाल देंगे आप घी में अच्छे से हमने भून लेना है इसे करीबन तीन पाव घी मैंने इसमें डाल दिया है अगर हमें कमला के कहा तो और डाल देंगे दो लीटर दूध लिया है मैंने आधा किलो खोया है अच्छे से भून लेंगे दूध को बॉइल होने के लिए रख दिया हमने आप चाहें तो ठंडा भी यूज कर सकते हैं इसमें इसके अच्छे से बुनाई तकरीबन दस पंद्रह मिनट बुनाई होगी इसके अच्छे से फिर हम इसमें दूध डाल देंगे देखिए मूलियों का पानी वगैरह निकाल के ये तकरीबन तीन किलो तो होंगी रखने से बॉईल किया है उसका पानी अच्छे से निपोड़ के निकाल देना है हमने बिल्कुल तो मूलियों की स्मेल खत्म हो जाएगी सक घी और डालेंगे देखिए आप चाहें तो देसी घी भी यूज कर सकती हैं मेरे पास है जैसे जैसे बुलाई के पर आ रहा है इसका जो है तेल वो घी निकलना शुरू हो गया है चमक आना शुरू हो गई है इसमें। मिनट लग जाएंगे। मैंने मीडियम फ्लेम से थोड़ी सी तेज आग रखी है इसे फ्राई करने के लिए फिर भी दस मिनट पंद्रह मिनट लग जाएंगे इसे। देखिए इसमें चमक होना शुरू हो गई मूलियों का जो अपना थोड़ा बहुत पानी था वो भी खुश होना शुरू हो गया इसका देखिए आपको नजर आ रहा होगा घी जो है इसका देखिए पहले इसमें घी नजर नहीं आ रहा था देखिए अब इसमें चमक जो है आना शुरू हो गई है बल्कि आपको घी भी नजर आ रहा होगा इसमें निकलना शुरू हो गया है इसका मतलब है कि भुनाई के करीब आ रहा है हम इसे इससे पंद्रह मिनट तो इसके लाजमी घूमना इससे पंद्रह मिनट के लिए अब जो है मैंने मीडियम से तेज रखी है थोड़ी मुसलसल तो आपने इसमें चम्मच चलाना है छोड़ना नहीं है इसे वरना ये ब्लैक एंड ब्राउन सा हो जाएगा दूध मैंने दो लीटर लिया है बॉइल कर दिया है, है डाल बिल्कुल करीब है मैं इसमें दूध डाल दूंगी आग हल्की करेंगे हम इसमें देखिए दूध इसमें डाल देंगे हम दो लीटर दूध है मेरे पास दो लीटर दूध मैंने इसमें डाल दिया है आग हल्की कर देंगे इसकी डाल दिया इसको जैसे ही बॉयल आना शुरू होगा मैं इसे दम पे लगा दूंगी और ये चीनी है तीन पाव अगर हमें कम लगेगी तो और डाल देंगे ये भी इसी में डाल देंगे हम इतना शुरू हो चुका है इसमें बॉयल आ गया है दूध को इसमें हमने पहले भी उबाल के रखा था दूध अब मैं इसे ढक दूंगी तकरीबन 10 मिनट के लिए हल्की आग पे लो फ्लेम पे रखेंगे इसे दस मिनट के लिए उसके बाद देखते हैं इसे देखिए तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं इसे लेकिन अभी भी इसमें दूध बाकी है हमने इसे दोबारा ढक देंगे करीबन ये 20 मिनट और लगेंगे इसके खुश्क होने में दूध को देखिए इसे अच्छी तरह से हमने गलाना है मूलियों को ताकि कच्चापन बाकी ना रहे इसलिए मैंने इसको दम पे लगाया है मूलियों को देखिए अभी बीस मिनट मजीद लगेंगे यही चालीस से पचास मिनट में ये दूध जो है खुश्क हो जाएगा देखिए दो लीटर दूध डाला था मैंने दम पे रखा है इसे दम वाली आपके इसे दिया है दोबारा ढक दूंगी इसे इसके बाद इसे फ्राई करते हुए हम इसमें खोया डालेंगे ये खोया मेरे पास आधा किलो है पिस्ते हैं मेरे पास थोड़े से बादाम है मैंने कट कर लिया बारीक और पिस्ते भी मैंने कट कर लिए हैं ये मेरे पास अखरोट है अखरोट की गिरी है इसे भी मैंने छोटे टुकड़ों में कर लिया है और ये किशमिश है मेरे पास थोड़ी सी केवड़ा वाटर है एक चम्मच में इसमें डालूंगी और ये चीनी मैंने एक किलो ली थी इसमें से ये मैंने थोड़ी सी बचा दी है अगर कम लगेगी तो हम डालेंगे वरना तीन किलो के हिसाब से ये तीन पाव चीनी इसमें बहुत होगी एक किलो का अगर आप हिसाब से एक किलो के हिसाब से बनाना चाहते हैं तो आपको एक किलो दूध किलो जो है उसमें एक पाव के करीब मावा या खोया जो भी आप इसे कहते हैं हम तो इसे मावा कहते हैं सिंह वाले तो खोया और एक प्याली चीनी एक किलो के हिसाब से एक प्याली चीनी खोया एक प्याली और एक किलो दूध तो ये डाल देंगे और ड्राई फ्रूट जितने आप कम या ज़्यादा वो आपके पसंद के हैं तो जितने डालना चाहें आप इलायची पाउडर है वो भी मैंने आधा चम्मच डाला है इसमें करीबन बारह से बारह इलायचियाँ थी जिन्हें मैंने पीस लिया था इसे हम बाद में डालेंगे अभी हमारा जो है दूध अभी शुष्क नहीं हुआ है मूलियों में मूलियाँ अच्छी तरह से गल जाएंगी तब हम इन्हें फ्राई करेंगे एक चम्मच केवड़ा वाटर मैंने डाल दिया इसमें ताकि जो मूलियों की थोड़ी बहुत स्मेल जो है वो भी आपको महसूस ना हो मुझे इसमें चीनी थोड़ी कम लग रही है तो ये जो मैंने चीनी बचाई थी एक किलो में से ये भी डाल दूंगी इसे अच्छे से भून लेंगे आग मैंने मीडियम पे कर लिया कल लग कम पे लगाया था मीडियम पर रखूँ फ्लैन ये जो खोया है ये भी हम इसमें डाल देंगे ताकि अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए ये थोड़ा हम बाद में डालेंगे अच्छे से जो ये बाकी का दूध है भी खुश्क हो जाए हमने इसी तरह से इसमें चम्मच चलाना है मसल से अच्छी तरह से इसको लेना हमने देखिए इसमें मुसलसल आपने घोटा चलाते रहना है खुश तो करना है हमने इसकी चिकनाई जब ऊपर आ जाएगी तब हम इसमें बाकी का खोया डाल देंगे और मेवादात डालेंगे इसे इस तरह से मुसलसल हमने चलाना है करीबन आधा घंटा या मिनट तो लासमी से प्रोसेस में लग जाएंगे मीडियम फ्लेम पे इसमें मुसलसल ऐसे खोदा लगाना है आपने देखिए जी ये तैयार हो चुका है हलवा मुर्गी का हलवा देखिए किनारों से यह लैदा हो गया है इसने पैर को छोड़ दिया है ये भी इसका निकलना शुरू हो गया है देखिए देखिए बाकी का जो तो खोया ये भी डाल देंगे हम इसमें हमने पहले डाला था देखिए भुन चुका है वो जो है इसका हलवे का वो निकल चुका है इसमें से ऊपर आ गया है देखिए और ये किनारों से बिल्कुल अलैदा हो गया है डाल देंगे तो है हमारे पास पिस्ते हैं बादाम हलवा हमारा रेडी है इसे अच्छे से घोल लिया हमने देखी घी जो है इसका ऊपर आ गया है ये करीबन आधा घंटा लगा इसकी बुनाई में और 40 से 50 मिनट हमने दम से लगाया था दूध डाल के ये देखिए बेहतरीन सा हलवा है हलवाने वाला ये आप कर देंगे हम बंद बिल्कुल ये रेडी हो चुका है डिश आउट करेंगे इसे हम मूली का बेहतरीन सा हलवा रेडी है हलवाइयों वाला अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें शेयर करें और कमेंट जरूर करें दो में याद रखें अल्लाह हाफिज